रात को 10:30 बजे मेरे पास एक ऑर्डर आया जिसके साथ मेरे को कोक फ्री देनी थी, बट मैंने कोक फ्री देना कैंसिल कर दिया। मतलब जैसे ही ये ऑर्डर मेरे पास आया तो इसके ऊपर एक छोटा सा मैसेज लिखा हुआ था कि मेरे छोटे भाई के लिए ये ऑर्डर है, तो प्लीज पिज्जा को स्पाइसी मत करना। मैं बड़ा खुश हुआ कि किसी ने अपने छोटे भाई के लिए ऑर्डर किया है। और जैसे ही मैं पिज्जा बनाकर फ्राइज बनाने लगा, मैंने देखा मेरा गैस सिलेंडर खत्म होने वाला है। फटाफट से मैंने गैस सिलेंडर को चेंज किया। वो तो अच्छा हुआ इस टाइम पे पता लग गया, क्योंकि सुबह सुबह मम्मी पापा दुखी होते उसको चेंज करने के लिए। मैंने फटाफट से गैस सिलेंडर चेंज किया और उसके बाद मैं फिर से फ्राई